मेरी गाय ही मुझे परेशान कर देती है। पता नहीं क्या मजा मिलता है इनको। आज सुबह डेयरी का काम कर रहा था, तभी भूसा आ जाता है जिसका बोरा फेंकना पड़ा था। तब मैं डेयरी फार्म का काम कर रहा था। राधे राधे दोस्तों, आज मैं डेयरी फार्म स्टार्ट करने का 365 दिन चैलेंज का 267वां दिन है। दोस्तों, ठंड के समय इतना तगड़ा धूप हो रहा है कि आसमान देखना मुश्किल है। दोपहर में गायों को फार्म के अंदर बांधकर बाहर का साफ सफाई करने लगा। बहुत गंदगी कर देती है यह तब।